क्या होगा जब हम एक आम की गुठली को अंकुरित करके 1 साल के लिए जमीन के नीचे दबा देंगे? अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूलें। सबसे पहले हम एक पके हुए आम को काटकर उसकी गुठली निकालेंगे। इसके बाद हम इसे अंकुरित होने के लिए रखेंगे और धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करेंगे। लगभग 25 दिनों के बाद गुठली से एक छोटा सा पौधा निकल आएगा जो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। लगभग 130 दिनों में यह गुठली एक स्वस्थ पौधे में बदल जाएगी जिसकी पत्तियां हरी और ताजा होंगी।